राधे राधे, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स राहुल इंडिया ब्लॉग्स। आप लोग कैसे होंगे? अच्छे स्वस्थ और मस्त होंगे। तो हम आ गए पीपल चौक, अपने गैरेज मधुकरपुर पीपल चौक। देख सकते हैं हम गैरेज के अंदर में हैं और आज पीपल चौक मधुकरपुर में बहुत ही ज़्यादा गर्मी दे रहा है। और अभी देख सकते हैं इधर लाइन भी कट गया है, पंखा भी अभी बंद है और हम अभी रूम के अंदर हैं। तो पूरा हम आगे का साइड का वीडियो देखना, तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो पर बने रहें। देख सकते हैं देखिए, लाइन आ गया है। आप देख सकते हैं पंखा भी चल रहा है, देख लो, हवा और मजा लेने के लिए। और अभी आज अब हम कुछ गाड़ी का पार्ट्स का नाम बताने वाले हैं, लेकिन आप लोग इस मेरा वीडियो बना रहे हैं। अब हम गाड़ी का पार्ट्स का नाम बताएंगे। ये है सीट कवर, देख सकते हैं दिलंबर गाड़ी का, इसका दाम है 220 रुपया। और ये है अपाची का सीट कवर, ये भी 220 रुपया सकता है। ये है स्प्लेंडर प्लस का सीट कवर, मोटा वाला है, 120। और ये है एवन कंपनी का, इसका दाम है, इसमें 3 मार सकते हैं तब लगेगा सीट कवर में, 26 रुपया दाम है। ये देख सकते हैं लाल रंग का सीट कवर, इसका भी दाम है 226 रुपया। ये है साइन BS6 गाड़ी का सीट कवर। ये देख सकते हैं फिल्टर, और फिल्टर फ्री योगा का है। ये ले सकते हैं डिस्कवर का, 170 रुपया दाम दिया है। और ये साइन BS6 MRP 160 रुपया दिया है, साइन गाड़ी का। ये भी साइन 72 रुपया दिया है, इसका दाम। फिल्टर है, ये वाला फिल्टर 146 रुपये दाम है। एयर फिल्टर सुपर स्प्लेंडर का है, आई स्मार्ट में। ये देख सकते हैं स्प्लेंडर प्लस BS6 में आई स्मार्ट का लगता है, 150 रुपया दाम है फिल्टर का, एसले कंपनी का। ये देख सकते हैं हीरो स्प्लेंडर प्लस क्लच केबल, BS6 गाड़ी का है। ये भी क्लच केबल है, स्प्लेंडर प्लस BS6 गाड़ी का, 160 रुपये दाम दिया है। ये क्लच केबल TVS स्टार सिटी का है, इसका दाम 137 रुपया दिया, तो फिटिंग करके 40 रुपया लेते हैं। क्लच केबल हीरो स्प्लेंडर प्लस, इसका दाम 107 रुपया। ये है मीटर केबल हीरो CD डिलक्स का, 95 तो 100 रुपया फिटिंग करके लेते हैं। और ये वाला मीटर केबल हीरो एक्टिवा NM स्कूटी गाड़ी का है। ये स्कूटी गाड़ी में हम लोग लगाते हैं, जैसे होंडा शाइन स्कूटी गाड़ी हो गया तो इसमें लगेगा। और ये वाला है
रियर ब्रेक केबल होंडा एक्टिवा NM का स्कूटी गाड़ी में लगता है। और ये एक्सल 100 फ्रंट ब्रेक केबल आगे का 158 रुपया दाम दिया है। और ये है हीरो स्प्लेंडर प्लस फ्रंट ब्रेक केबल। गाड़ी का पार्ट्स का नाम हम बता दिए हैं। और मेरा पीपल चौक मधुकरपुर गैरेज का ब्लॉग का वीडियो देखने में अच्छा लगा हो और बहुत ही ज़्यादा गर्मी दे रहा है तो आप लोग एक बार प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दो SK बाइक सर्विस सेंटर पीपल चौक मधुकरपुर गैरेज। तो आप लोग जितना वीडियो मेरा देख रहे हैं प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दो। भारत माता की जय। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।